देश भर के मौसम को लेकर बड़ी खबर। पूरे देश में इन दिनों मानसून का दौर जारी है। मौसम विभाग ने आज दिल्ली, हरियाणा और चंडीगढ़ के कुछ हिस्सों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। दिल्ली के साथ साथ नोएडा, गाजियाबाद, फरीदाबाद और गुरुग्राम सहित एनसीआर के इलाकों में भी हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। इस पूरे सप्ताह यानी 2 अगस्त तक मौसम का यही मिजाज जारी रह सकता है। वहीं पूर्वोत्तर भारत में भी आज भारी से बहुत भारी बारिश होने की संभावना है। आज राजस्थान में भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया गया है। राज्य के कई हिस्सों में आज भारी बारिश की चेतावनी के चलते बारां, अंता, बांसवाड़ा, कोटा, डूंगरपुर, झालावाड़, भीलवाड़ा, अजमेर, टोंक और चित्तौड़गढ़ में जिला कलेक्टरों ने स्कूलों में छुट्टी की घोषणा की है। वहीं गुजरात में भी आज भारी बारिश की संभावना है। गांधीनगर, अहमदाबाद, दाहोद सहित कई जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं बिहार और असम के कई इलाकों में भी आज बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है।